भाई दोस्त हो तो इस लड़की जैसा, क्योंकि इस लड़की ने अपने दोस्त की याद में बहुत ही बेहतरीन उसके बचपन की फ़ोटो बनाती है और देखते ही देखते उस पपीते पर बहुत ही सुंदर तरीके से अपने दोस्त की फ़ोटो को बनाती है और बहुत ही बारीक तरीके से हंसता हुआ चेहरा बनाने की प्रयास करती है और धीरे धीरे अपने दोस्त को सामने रखकर वह उसका हंसता हुआ चेहरा बनाती है और थोड़ी ही देर में उसके फ्रेंड की तस्वीर बना देती है। अगर आप भी अपने मित्र से सच्चा प्रेम करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।